अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। मेरे साथ इस जंगली सफ़र में शामिल हों जहां हम फितरत के दो अजीम शाहकारों का सामना करवाने जा रहे हैं। एक तरफ है ज़मीन का सबसे बड़ा जानदार ताकत का पहाड़ हाथी, दूसरी तरफ है हवा की मानदे तेज़ बिजली की रफ्तार रखने वाला चीता। आज हम जानेंगे अगर ये दोनों एक दूसरे के सामने आ जाएं तो कौन जीतेगा, ताकत या रफ्तार। सोचें, अफ्रीका का सवाना, सुनहरी घास हवा में लहरा रही है, सूरज अपने अरूज पर है और दूर कहीं हाथियों का काफिला आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है। चीता घास में झुका खामोशी से हर हरकत हर नजर रखे हुए, इसके कान जरा सी आवाज पर भड़क उठते हैं। फजा में तनाव है जैसे वक्त रुक सा गया। अफ्रीकी हाथी का वजन 5,000 से 14,000 पाउंड तक होता है। इसके बड़े कान सिर्फ सुनने के लिए नहीं बल्कि कुदरती एयर कंडीशन हैं जो उसे सख्त गर्मी में ठंडा रखते हैं। उसकी याददाश्त लाजवाब है, बरसों पुरानी जगहें, पानी के चश्मे और खतरात उसे याद रहते हैं। सूंड उसका सबसे बड़ा हथियार, ये एक दरख्त को उखाड़ सकती है या किसी शेर को दूर फेंक सकती है। चीता वो वाहिद शिकारी है जो सिर्फ 3 सेकंड में 70 मील फी घंटा की रफ्तार तक पहुंच सकता है। इसके पंजे रीढ़ की मांदा सख्त मगर वापसी ना होने वाले हैं ताकि दौड़ते वक्त जमीन पर गिरफ्त मजबूत हो। इसकी दुम तेज मोड़ काटते वक्त एक स्ट्रिंग की तरह काम करती है, लेकिन एक कमजोरी है, ज्यादा देर ये दौड़ नहीं सकता। चंद सेकंड की दूर के बाद इसका जिस्म थकन से भर जाता है। एक दिन चीता घास में आराम कर रहा था कि हाथियों का काफिला करीब आता है। चीता तजस्सुस के मारे आहिस्ता आहिस्ता करीब बढ़ता है। इसकी नजरें एक बड़े नर हाथी पर जम जाती हैं। हाथी रुक जाता है, अपने बड़े कान फड़काता है, सूंड से फजा सूंघता है और फिर एक गहरी गरजदार आवाज निकालता है जो जमीन तक हिला देती है। चीता लम्हे भर के लिए ठिठक जाता है। वो जानता है ये शिकार नहीं, एक देव है, लेकिन इसकी जिबलत कहती है कि करीब जाकर देखो। हाथी एक कदम आगे बढ़ाता है, धूल का बादल उड़ता है, इसकी आंखों में वो चमक है जो कह रही है ये मेरी जमीन है। अगर ये लड़ाई में बदल जाए तो क्या होगा। हाथी का एक हमला, एक धक्का चीते के लिए मोहलिक साबित हो सकता है, लेकिन चीता इतना तेज है कि एक लम्हे में दाएं से बाएं होकर गायब हो जाए। ये मुकाबला रफ्तार और ताकत की जंग होगा और यहाँ एक गलती जान ले सकती है। असल हकीकत ये है कि फितरत में हर जानदार अपनी हदूद पहचानता है। हाथी अपनी ताकत पर भरोसा करता है, चीता अपनी रफ्तार पर। दोनों अपने अपने दायरे में बादशाह हैं। ये मुकाबला हमें सिखाता है कि बका के लिए हमेशा ताकत या रफ्तार नहीं बल्कि अकल, वक्त और माहौल की समझ ज़रूरी है। तो आपके ख्याल में अगर ये दोनों हकीकत में लड़ जाएं तो कौन फातिह निकलेगा? कमेंट्स में अपनी राय दें, और अगर आपने ये सफ़र पसंद किया है तो मज़ीद दिलचस्प जानवरों का मुकाबला देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।